मध्य प्रदेश में जानलेवा कफ सिरप का कहर जारी है। छिंदवाड़ा के परासिया तथा अन्य सहारों में अब तक इस जहरीली सिरप से 16 बच्चों की जान जा चुकी है। प्रशासन ने जबलपुर में स्टॉकिस्ट का गोदाम सील कर दिया है। जांच रिपोर्ट में इस सिरप में 48.6% डायथेनॉल नामक प्रतिबंधित केमिकल मिला है। डिप्टी सीएम राजेंद्र शुक्ला ने पूरे प्रदेश में इस सिरप की बिक्री और वितरण पर तत्काल प्रतिबंध लगाने का ऐलान किया है। एसआईटी और ड्रग कंट्रोल टीम तमिलनाडु जाकर सप्लाई चेन और निर्माण प्रक्रिया की जांच करेगी। सरकार ने मृत बच्चों के परिवारों को मुआवजा देने की पुष्टि की है। इस कफ सिरप से जुड़े डॉक्टर की गिरफ्तारी भी हो चुकी है। यूनाइटेड न्यूज ऑफ एशिया के लिए छिंदवाड़ा से वीरेंद्र यादव की रिपोर्ट।